करना होता है ऐसा टाला उस्ताद जी टाला तो हुन दी सी क्या नेड़ों पहला आया सी बहुत बड़ी कोई शय पई हुई है कोई तो ये गल कीती ओ मिठू आया सी ना पे आवे लोया जड़ा होना बड़ा खाना जा ते मैं दी खाना नहीं ए पे आ जनाब अल्लाह से भला करे ऐसना पत्थर क्या खजूर है ना ते ओ तको और इतना सारा पत्थर से तो है जी बहुत बड़ा टाला तो दूरू कितना लंबा ते सफर कितना है वीडियो बनाने लगे हैं वीडियो मैं टाला तक सजे ठीक है सबूत है ये भाई यार कलाई आड़ी जो न्याय है तो क्या खू वो टी खाली हो सी ना ना सटी ना चेक तो करन दे ना ओ निक्का मार कितना है किसी ना कोई शहर है बीच मरी जैसी ना इसने बीच के सामने दिसना लगे वैसे जुल्म नहीं बहुत बड़ा वैसे इटवा तरह तक डाटूंगा ये वैसे बहुत बड़ा जुल्म नहीं थे बच्चे इन्होंने कोई डंगर ये वो चलो आज इससे हम मिशन शुरू करना है कज्जन कज्जन होसी कज्जन जासी ना इथे बंदा सरिया रखी गया लेंटर भाई उड़े ग्राउंड इथे सरिया इसले कुछ आसी अड्डा टाइम ना भाई जी तुसा चाहो ना मैं हुन तुसा वीडियो बनाई पर ए वीडियो ते अपनी जगह ही है चढ़ाई आ रही की पत्थरे वाली एरा ए जेड़ा नेकी ना काम होई गया वे कड़ाइयां कई कड़ाइयां हां कड़ाई पई हुई है कई कड़ाइयां जेड़ा ए नेकी ना काम होई गया कई कड़ाइयां नहीं ए ते नेकी लिखण होसी ना नेकी पेटे नहीं जानी अगले जान 85 को ओए तू तो फेर थियरा ना सेंटर च अच्छे सेंटर च दोवां पासों गैप छोड़ो उस ना ऐसा ना फेर है ना गैप छोड़ो तू भी थोड़ा फेर इधर नहीं फेरनी फेर हां ठीक है दोवां पासों गैप कितना सारा है ठीक है अच्छा ठीक है अच्छा साइडां में कुछ रखने आ तो ए ठीक है ना गैप है इसने टेन कोई शय नहीं लगी ओ पे कोई शय हो चाहिए ना ठीक है आ एक साइड आई जैसी ओ ले बंद क्या मैं कख भी नहीं किया वीडियो बनाने लगे हैं ना कसम वीडियो बनाना बस परले पासे रखने ना फोन ना मारे से आक्सी ये आ रहे हैं ना परले पासे पर जगह थोड़ी है ना ओ पासा अंदर करो वो साइड अंदर है पास अच्छन दियो ना ठीक है ना उधर रख उधर निके रखी ना ओ पासा अंदर अच्छन दियो ना पासा कुछ अंदर अच्छन दियो बाहर ज्यादा चढ़ा रहा है ठीक है ना तक लॉन कैसा होने लगे यार सगीर और रानी अम्मा मरेगी जमीर और याकूब समझ को नहीं आई पहला ना नहीं सर हां ते मैं बू बनाना ए इटा लाई उड़ो नहीं ते नाल ना ठीक है थोड़ा चिको इधर ओए बहु है नेरा तेरा कुछ आने इतना बड़ा पीस नहीं लब्बा लगा इधर तू जरा उधर छिकाई और नाल मैं नाल तू छोड़ मैं लोड़ी आन सब इधर नहीं छिकना ए इधर वाला छिकाने ते भारे ही नहीं रहता कन सारा इटा छिटा ते लगे तू सिर्फ थोड़ा धक्का मार बस जरा माड़ी सुनो गल 1 मिनट आसरा तक तू ना ला उधर थोड़ा तो कम पार सारा चढ़ाया चल ऐसे थोड़ा पन्नी और मैं आना इधर करो और लोड़ी आने सब और तक नहीं आना ये माड़ा इसने इधर तक कोई पड़ी छड़ी कोई पट्टा थोड़ा बड़ा ए क्या पे भी है ओए बहुत निकली है नहीं ने आते कुछ है आइए चाहिए ओ उधर अगे पीछे और होता नहीं है बढ़िया ओ चेक करने है ना हाँ कम हो गया बस ठीक है कि इतना थल्ले पता क्या करो पहला इसी थल्ले रखो मैं से दसना थल्ले रखो थल्ले ऊपर ना रखे ऐसे है बट्टे आए निके निके बट्टे नहीं जेड़े माड़ा ज़हन पता क्या ना बट्टे ना रखने ना साढ़े इसकी थल्ले ओ मेरी गल सुनो यार ए चार इट्टां नहीं ना कि मारने कुछ है तो क्या करा वे सारी बराबर कर सारी बराबर ना तुम बट्टे रखो थल्ले रखो ना तुम आए पत्थर जे थल्ले रखो ना इतने सारे पर लाओ इस तरह भावें किराए के लाई ओड़ो किरे लाई ओड़ो किरे भी नहीं काम करो तो पक्का करो ये नाल ना बड़ियां इट्टां लाना
ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਥੋੜੀ ਜੀ ਇਹ ਬੜੀ ਲਾ ਜਾਂ ਟੋਟਾ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਲਾਈਟ ਲੋੜਨ ਦੇ ਖਾਲੀ ਉਹ ਪਰ ਪੇਵਣੀ ਉਹ ਦੋ ਉਹ ਪੇਵਣੀ ਉਹ ਚਾਹੀਏ ਉਹ ਅੱਗੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿੱਟਾਂ ਚੀਨ ਉਧਰੋਂ ਯਾਰ ਇਹ चाहिए ना ਬਹੁਤ ਨਿੱਕੀ ਜੀ ਨਾ टीटो को तक तगड़ा जा रहा ये तो ऐसने पर रखसा है तो एवं जहन बनता है इधर उधरली साइड रखो उधर टोटे लासा साइडा में दो टन भी की फिर बड़ी क्लास है इट आन है इसरा दो नहीं गली दा दसन जाते वो तो क्या आवाम तकड़ी है शर्त लाई के गेसन करने का लगे बिनु थे आज पे की कराई सी साजा हैं कढ़ाई नहीं खा रहा है नेकी ना काम हो गया पता नहीं कुछ नहीं जान बचती अल्लाह खैर करे ये वैसे बहुत बड़ा जुल्म सी यार अपने आपे नाल सारे आना है कोई डंगर है कोई बच्चा कोई भी आई सकना कोई ये खुदकशी करने वाला तो मौका है ओए खुदकशी वाला मौका तो बहुत तगड़ा सी ते लोगों पता नहीं है थोड़ा जहन तो नहीं बनते यार इस दौर अगे भी बाल लगी हुई है मुंह पर तो मैं तो उसने खफकी जी बता है कुछ ना वे हैं खू इना चारू फेर आना ना खू जिसना भी है छोड़ो क्या नाना खाल भज्जी भी कोनी कोई हथ विच फसा नहीं यार पैसा रख जना तेसी ना तो चाहिए वे सीधा सीधा रखा था जरा सही मजबूत बयान हो यार क्या करने वाला नहीं तक कुछ करनी होता ठीक है वो तो टोटा ला होता है हां ठीक है छोड़ साला ठीक है जाना ठीक है चलो है रखो हुन ऊपर ये रख ये रख तू ये माड़ा हाथ बिचाई बच और अगे जा चढ़ा चाड़ न पर उधर चढ़ाना अपने साइड में आईया पतला पासा उसने बुनने पर रखा मोटा पासा अपने पर रखा तू छोड़ थल्ले जेड़े हो ना खिंगर जे उसने वजह तुझे पहली पहली किस करनी लगी ये नहीं सही बस कम हो गया ना ये नहीं सही आ दे न दो ये इसने तो सब बकरी पैर रखा नहीं नहीं टीटो बड़ा बड़ा फिर तक कोई तो बड़ा लोग वो तक ना ऊपर कड़े बड़े पे ओ ना वो बहुत बड़े ना वो बहुत बड़े वो तक जरा वो पे वो बहुत बड़े ने यार ओ नहीं जानो है दिन है पिए जे दसे ना क्या है बंदी आइए चाहिए बस ठीक है कम ही हो गया ओ एक और आई निक्का पर उन चाहिए सारा टीटो सी खला रख रार पर रख यार रार पर ऐसा रख फिर वो भी नाल ऐ निक्का चाह किया है ऐ रखनी यार इसने पर रखना इसने पर रखियो ने यार जरा माड़ी सुनो गल बड़े पर निक्का रखसो हां ते निक्के पर बड़े पर निक्का रखसा ऐसरा सबर कर यार लम्मा तो है नहीं ऐ तक आना से इसने ताकत कौन दे ये कौन वो कौन ताकत मारी आया सी कोनी तक कौन टिकना इसने पर ते ऐदा उसरा ठीक सी जरा गल उसरा ठीक सी जेड़ा कोई 80 बंदा बकरी गांव मन जो अन्नी तो नहीं होगी इसने ऊपर चलना ये मजबूत हो गया उसरा ठीक सी बाकी तीसरा अल्लाह चल तीसरा तू करने का पुत्रो तो तक कोई ए आया तो खिंगर चाहिए बड़ा जा ए तक जे कोई मदद करनी है तो ठीक है हां हुन इसने पर रखियो हुन इसने पर वो आई गया तेरा थल्ले ला मैं ना ना दूसरा रखो दूसरा रख दूसरा वो पासा ऊपर कर ये ला दुआ पासा ऊपर कर ए इट रख हां ऐसा ऐसा उसने चढ़ा चाह पर ले थोड़ा ठीक है गया ठीक है ओए जान ये रो तू लोड़ियां नहीं एक दो है जे खिंगर जे बस हुन कौन लोड़ वो इत्थे हुन इथू ही रखा है उसी कख भी नहीं होना माड़ा बड़ा कुछ सी इसमें बड़े बड़े गैप तो रियाम पुल पर भी है रियाम पुल लेनो उसनी मीत तहन तैयार हो सी तो जला मैं आख्या सी ये पासा बाहर रखो उसले कैसी जेड़ा बाहर भी आता कर मामा ये तो कहंदा है चीज थोड़ी जी भज्जा बस नाल जुड़ी जासी बिल्कुल सही ओ तेरा चौका जीने दा ओ जनादा चाहने ने चलो जनादा को थाड़ा जल्दी जा वो ताकना था टाइम तक क्या 11 होए आ तो बस 11:30 भज्जी की हाथ ऐसे सख्ती ऐशना सी ना ठीक है अल्लाह ना दे हां बस ठीक है गुड है एक निका जा कोई और ऐसने बराबर है इसने पैर रखन तले लमकन नहीं लगी सी नहीं रहा को पता ना ना ये नहीं रहा तुम्हारा बस पैर रखे ना कहीं मंजी ना चल पहला कौन सी ले इसरा रखी हुई सी हां ना ये साइड बदलाई तो नहीं है वो ये दा भज्जी तो कोनी ओ चाहिए हां ठीक है
उसने चढ़ाई मुल्क है इधर ये तक बस इधर खली ना वे ऐसे ले ऐसने पर बराबर आई कि कुछ है हां वाह जी तेरी वाह चलो चलो मैं ना क्या ही बात होगी उस्ताद शर्त कामयाब नहीं होगी बस यार शुक्र है कि अब तक कुछ नहीं कुछ जान सच्ची आई थी आज तो माड़ी अंगले नहीं थी ये तक ये भी कुछ दौड़ी घंटे उठा ला जा ओए तू उस वेले वीडियो बनाने लग गया ले तकड़ हाँ वीडियो बड़ी लंबी बनेगी है ना 10 मिनट में बनेगी चल बंद कर भेज कुछ ऐसे सुगल मिलना ग्रुप में और कने केड़े कम्मा चढ़े हुए सन बस ठीक है जी चल दे हाथ साफ करें सही है क्या ओके है जी डन है जी उधर नमाल फुदकी भी होगी है तो उधर भी जाना उधर भी जाना बस ठीक है जी बस ठीक है हुन कदा एक काम वे है ना हुन केड़ा वे कदा मुंची के पानी पिलाएं कुथा पियरा ये पक्की नो इखा जा सकता दी गया मन करे कौन सा